હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુકટેકનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ આઠ વિષય હિન્દીની સ્વધન પોથીનો પાઠ ચાર ઉઠો ધરા કે અમર સપૂતો પાઠ ચારના સ્વધન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજીને લખી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે तो चलो सीखिए पाठ चार उठो धरा के अमर सपूतों सौ प्रथम प्रश्न नंबर एक निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए एक नई प्रातः है नई बात है नई किरण है ज्योति नई नई उमंगे नई तरंगे नई आस है सांस नई आपेली पंक्तियों भावार्थ आ मुझे लखी यह पंक्तियाँ स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद के भारत की नई सुबह का वर्णन करती है कवि कहते हैं कि अब एक नई सुबह आ गई है जिसमें सब कुछ नया है नई बातें नई किरणें नया प्रकाश नई आशाएँ नई उमंगें और नई ऊर्जा है सवाल नंबर बे सरस्वती का पावन मंदिर शुभ संपत्ति तुम्हारी है तुम में से हर बालक इसका रक्षक और पुजारी है आपेली पंक्ति नो भावार्थ लखी शका शिक्षा का मंदिर ज्ञान की देवी सरस्वती का पवित्र स्थान है और यह तुम्हारी सबसे बड़ी और शुभ संपत्ति है इस मंदिर की रक्षा करना और ज्ञान प्राप्त करके इसे पूजा करना हर एक बच्चे का कर्तव्य है प्रश्न नंबर बे प्रश्न के उत्तर लिखिए एक डाल डाल पर बैठ विगह कुछ नए स्वरों में गाते हैं का अर्थ अपने शब्द में लिखिए तो लखी शिक इस पंक्ति का अर्थ है कि स्वतंत्रता के बाद जैसे पक्षी डालियों पर बैठकर नए मधुर स्वरों में चहचहाते हैं उसी प्रकार स्वतंत्र भारत में लोग भी खुश और उत्साह से भरे हुए हैं यह नई आजादी की खुशी और नई आशाओं का प्रतीक है जहां हर कोई अपने मन की बात खुलकर व्यक्त कर सकता है सवाल नंबर बे हमें रक्षक और पुजारी बनकर क्या करना है जवाब में लखीशु हमारा देश सरस्वती का पावन मंदिर है सभी प्रकार की विद्याएं ही हमारी शुभ संपत्ति है हम में से प्रत्येक बालक इस विद्या मंदिर का रक्षक और पुजारी है हमें यह ज्ञान के सैकड़ों दीपक जलाने हैं और नए युग का आह्वान करना है तरण कवि ने देश के सपूतों को क्या संदेश दिया है कवि देश के सपूत को संदेश देते हुए कहते हैं कि अब हमारा देश स्वतंत्र हो चुका है अब तुम्हें देश का नव निर्माण करना है स्वतंत्रता का लाभ जन जन तक पहुंचाना है देश के लोगों को तुमसे जो बड़ी बड़ी आशाएं हैं उन्हें तुम्हें पूरी करना है तुम्हें लोगों में नई प्राण पूर्ण है देश का बिछड़ापन दूर करना है इस प्रकार कवि ने सपूतों को देश का नव निर्माण करने का संदेश दिया है चार कवि नया राग कहाँ भरने के लिए कहते हैं क्यों कवि ने इस नए युग की वीणा में नए राग भरने को कहा है क्योंकि आज हमारा देश गुलामी से आज़ाद हुआ है और स्वतंत्रता के बाद देश में नया युग आया है प्रश्न नंबर त्रन प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक देश के नव निर्माण के लिए आप क्या क्या करना चाहोगे देश के नव निर्माण के लिए मैं शिक्षा के क्षेत्र में योगदान करना चाहूँगा स्वच्छता अभियान में सक्रिय रूप से भाग लूँगा पर्यावरण संरक्षण के लिए पेड़ लगाऊंगा और लोगों को जागरूक करूंगा। बै हमारी राष्ट्रीय संपत्ति कौन सी है उसकी सुरक्षा के लिए आप क्या क्या कर सकते हैं जवाब में लिखी शिकाएँ हमारी राष्ट्रीय संपत्ति में ऐतिहासिक इमारतें सार्वजनिक स्थल प्राकृतिक संसाधन सरकारी संस्थान और सार्वजनिक परिवहन के साधन आदि है इनकी सुरक्षा के लिए हम उन्हें नुकसान पहुंचाने से बच सकते हैं स्वच्छता बनाए रख सकते हैं तरण उठो धरा के अमर सपूतों कविता में कौन सी बातें हैं जिन्हें आप अपने जीवन में उतारना चाहोगे उठो धरा के अमर सपूतों कविता में नई चेतना लाने ज्ञान का दीप जलाने देश को नई दिशा देने और स्वतंत्रता के महत्व को समझने जैसी बातें हैं मैं अपने जीवन में इन बातों को उतारना चाहूँगा प्रश्न नंबर चार कविता पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए अँ एक कविता आपजवा है तेना आधार अपने नीचे आपेला प्रश्नों जवाब लिखवाना है एक भारत देश की मिट्टी से कैसी खुशबू आती है भारत देश की मिट्टी से सौधी सी खुशबू आती है सवाल नंबर बे सूरज की किरणें कहाँ जाकर बोलती है सूरज की किरणें हिमालय की चोटी पर जाकर बोलती है त्रण भारत भूमि का एक नाम क्या है भारत भूमि का एक नाम नई तरक्की है चार हमारे वीरों ने गोली कब खाई थी हमारे वीरों ने आजादी लाते लाते गोली खाई थी पांच कवि कैसा कर्म करने के लिए कहते हैं कवि कहते हैं कि हमें ऐसा कर्म करना चाहिए जिससे भारत भाग्य विधाता बन जाए प्रश्न नंबर पाँच चित्र के आधार पर कविता का निर्माण कीजिए अं एक चित्र आपेलू है તે ચિત્રને આધારે આપણે કવિતા લખવાની છે મેં અહીંયા એક કવિતા લખી છે તમે તમને બીજી કવિતા કવિતા બનાવીને પણ લખી લખી શકો છો શકાય છે ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર છ અપૂર્ણ કાવ્ય કો પૂર્ણ કીજીએ અહીંયા એક અધૂરું કાવ્ય છે તેને પૂર્ણ કરવાનું છે હુવા સબેરા ચીડિયા બોલી બચ્ચોને તબ આંખે ખોલી સૂરજ કી કિરણે જબ ચમકી નહીં આશાએ મનમે ધમકી આ રીતે અપૂર્ણ કાવ્ય પંક્તિને પૂર્ણ કરવાની છે ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર સાત ઉદાહરણ કે અનુસાર વાક્ય ફીરસે લીખીએ ઉદાહરણ આપ્યું છે નદી કી ચૌડાઈ અધિક છે નદીઓ કી ચૌડાઈયા અધિક છે અહીંયા એક વચનમાંથી બહુવચન વાક્ય બનાવેલું છે એક મહિલા પ્રાર્થના કરતી હૈ તો મહિલાએ પ્રાર્થના કરતી હે બે પહાડ કી ઊંચાઈ અધિક છે પહાડો કી ઊંચાઈયા અધિક છે ત્રણ મોબાઈલને દૂરી કો કમ કરી દિયા मोबाइल ने दूरियों को कम कर दिया चार मैं किसी की बुराई करना नहीं चाहती मैं किसी की बुराइयाँ करना नहीं चाहती पाँच लकड़ी की लंबाई ज्यादा है लकड़ियों की लंबाइयाँ ज्यादा है प्रश्न नंबर आठ शब्दकोश का उपयोग करके नीचे दिए गए शब्द को तुरंत बाद आने वाला शब्द लिखिए धरती तो धर्म बचपन तो बचपना क्षमा तो क्षमादान सोना સોના ચાંદી સફળતા સફળતાપૂર્વક આ રીતે શબ્દકોષને આધારે તેના પછી તરત આવતો શબ્દ લખવાનો છે દેશ દેશકાલ સપુત સપુત્ર સ્વતંત્રતા સ્વતંત્રતાપૂર્વક દીપક દીપકાંત રાષ્ટ્રીય રાષ્ટ્રીયતા આ રીતે લખી શકાય અહીં આપણા પાઠ ચારના પ્રશ્નોના જવાબ પૂર્ણ થશે વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ આઠની હિન્દી વિષયની પોથીના તમામ પાઠના પ્રશ્નોના જવાબના વિડીયો આપણી ચેનલ પર ઉપલબ્ધ છે જે તમે ધોરણ આઠ હિન્દી સ્વર્ધન પોથી નામના પ્લેલિસ્ટમાંથી મેળવી શકો છો પ્લેલિસ્ટની લિંક વિડીયોના ડિસ્ક્રિપ્શનમાં પણ આપેલી છે વિદ્યાર્થી મિત્રો આપેલા વિડીયોની જો તમારે પીડીએફની જરૂર હોય તો તમે આપણી એપ્લિકેશન સ્માર્ટ સાથી પરથી મેળવી શકશો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણી એપ્લિકેશન સ્માર્ટ સાથી પ્લે સ્ટોરમાં આવી ગઈ છે જેની અંદર તમે બધા વિભાગ જોઈ શકો છો તેની અંદર વિવિધ ધોરણ છે ધોરણ ઉપર ક્લિક કરતા વિવિધ વિષય

આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેકનો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો